क्या फर्क है प्लास्टो टैंक कनेक्टर, प्लास्टो टैंक निपल और प्लास्टो टैंक अडेप्टर में? प्लास्टो टैंक कनेक्टर, जब किसी पाइपलाइन को टैंक से एडहीसिव लगाकर जॉइंट करना हो तब प्लास्टो टैंक कनेक्टर का उपयोग करें। प्लास्टो टैंक निपल, अगर टैंक आउटलेट में जीआई पाइप या कोई कंपैटिबल फिटिंग्स यूज करनी हो तो प्लास्टो टैंक निपल का उपयोग करें। प्लास्टो टैंक अडेप्टर, टैंक आउटलेट में प्लास्टो बॉल वाल्व या प्लास्टो रिड्यूसर जैसी फिटिंग्स यूज करना हो तो प्लास्टो टैंक अडॉप्टर का उपयोग होता है। प्लास्टो है तो गारंटी है।